ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆଜି 25 ସଂସ୍କରଣକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ମୁଁ ମେଜର ଡକ୍ଟର ଜୟଦେବ ସାହୁ। ଆଜିର ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ମୁଁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି ମୋର କୁଳପତି ପ୍ରଫେସର ସଞ୍ଜୟ କୁମାର ଶତପଥୀ ସାର୍ଙ୍କୁ, କୁଳ ସଚିବ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ପୀତାମ୍ବର ଭୋଇ ସାର୍ଙ୍କୁ। ଆଜିର ଅତିଥି ଯାହାଙ୍କଠୁ ଆମେ ଶୁଣିବା ପାଇଁ ଅପେକ୍ଷାରତ, ସେ ସ୍ୱାମୀ ପରମାନନ୍ଦ ସରସ୍ୱତୀ ସାର୍, ଶ୍ରୀ ସୀମାଞ୍ଚଳ ମିଶ୍ର ସାର୍, ଆମର ପ୍ରିୟ କଣ୍ଠଶିଳ୍ପୀ କୁମାରୀ ଲିପ୍ସା ମହାରଣା, କଳାହାଣ୍ଡି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର ସମସ୍ତ ଅଧ୍ୟାପକ ଅଧ୍ୟାପିକା କର୍ମଚାରୀ ବୃନ୍ଦ, ମୋର ପ୍ରିୟ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ, ଏବଂ ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ସକ୍ସେସଫୁଲ କରୁଥିବା ମୋର ପ୍ରିୟ ବୁଦ୍ଧିଜୀବୀଗଣ, ଆଜି ବହୁତ ଖୁସିର ଦିନ। ଆଜି ଶୁଭ ଶୁକ୍ରବାର ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ, ଏଇ ଶୁକ୍ରବାର ଶୁଭ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ। ଆଜିର ବିଷୟବସ୍ତୁ ଆଧୁନିକତା, ବିଜ୍ଞାନ ଓ ଭାରତୀୟ ପ୍ରାଚୀନ ସଂସ୍କୃତି ସମ୍ପର୍କରେ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା। ମୁଁ ଏଇ ବସି ବସି ଗୋଟେ ପଦ ଲେଖିଲି, ସ୍ୱାଗତ ସ୍ୱାଗତ ହେ ବନ୍ଧୁ ଉତ୍ତିଷ୍ଠତେ ସ୍ୱାଗତ, ସ୍ୱାଗତ ସ୍ୱାଗତ ହେ ବନ୍ଧୁ ଉତ୍ତିଷ୍ଠତେ ସ୍ୱାଗତ, କରୁଛି ଆମନ୍ତ୍ରଣ ଭାବେ ହୋଇ ଗଦ ଗଦ, କରୁଛି ଆମନ୍ତ୍ରଣ ଭାବେ ହୋଇ ଗଦ ଗଦ, ଶୁଭ ଶୁକ୍ରବାର ଏଇ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର, ଶୁଭ ଶୁକ୍ରବାର ଏଇ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର, ଆସନ୍ତି ଅତିଥି ନେଇ ଆଶୀର୍ବାଦର ଭଣ୍ଡାର, ଆସନ୍ତି ଅତିଥି ନେଇ ଆଶୀର୍ବାଦର ଭଣ୍ଡାର। ତାହେଲେ ଆସନ୍ତୁ, କାଳ ବିଳମ୍ବ ନ କରି ଆମେ ଏଇ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ଆଗକୁ ବଢ଼େଇବା, ଆଗକୁ ନେବା। ସର୍ବପ୍ରଥମେ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ସ୍ୱାଗତ ସଙ୍ଗୀତ ପରିବେଷଣ ନିମନ୍ତେ କୁମାରୀ ଲିପ୍ସା ମହାରଣାଙ୍କୁ, ଯିଏକି ଆମର ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର ସବୁ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଏଇ ସଙ୍ଗୀତ ପରିବେଷଣ କରି ଆସୁଛନ୍ତି। ତାଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ସ୍ୱାଗତ ସଙ୍ଗୀତ ନିମନ୍ତେ କୁମାରୀ ଲିପ୍ସା ମହାରଣା। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ପ୍ରଣାମ, ଶୁଭ ସନ୍ଧ୍ୟା। ତୁଳସୀ ପଜାରେ ଚନ୍ଦନରେ କିଏ ସେ ଚକା ନୟନରେ, ତୁଳସୀ ପଜାରେ ଚନ୍ଦନରେ କିଏ ସେ ଚକା ନୟନରେ, ଯାହା ପାଇଁ ଜଗତ ଝୁରି, ଯାହା ପାଇଁ ଜଗତ ଝୁରି, ଝୁରି ଝୁରି ଝୁରି, ତୁଳସୀ ପଚାରି ଚନ୍ଦନରେ କିଏ ସେ ଚକା ନୟନରେ, ରୂପ ତାର ଅଧ ଗଢ଼ା ରଙ୍ଗ କାଳିଆ, ଗମ୍ଭୀରରେ ବସି ଥାଏ ନୀଳ ଚଳିଆ, ଦେଖିଲେ ତାକୁ ଇ ମନ ଝୁରି, ଦେଖିଲେ ତାକୁ ଏ ମନ ଝୁରି, ଝୁରି ଝୁରି ଝୁରି, ତୁଳସୀ ପଚାରି ଚନ୍ଦନରେ କିଏ ସେ ଚକା ନୟନରେ, ତୁଳସୀ ପଚାରି ଚନ୍ଦନରେ କିଏ ସେ ଚକା ନୟନରେ। ଧନ୍ୟବାଦ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପ୍ରଣାମ। ଅଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ ଲିପ୍ସା। ପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ଆମେ ସ୍ମରଣ କରି ତାଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ଭିକ୍ଷା କରି ଆମେ ଆଜି
ଆରମ୍ଭ କରୁଛୁ ଆମର ଏଇ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ। ଅଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ। ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଆମନ୍ତ୍ରଣ ଜଣାଇବି ଆମର କୁଳ ସଚିବ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ପୀତାମ୍ବର ଭୋଇ ସାର୍ଙ୍କୁ, ସେ ତାଙ୍କର ଅଭିଭାଷଣ ରଖିବା। ଧନ୍ୟବାଦ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ସାହୁ ସାର୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନମସ୍କାର। ଆଜି କଳାହାଣ୍ଡି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର 49ତମ ପ୍ରେରଣାଦାୟୀ ବକୃତମାଳାର ସଭାପତି ମାନ୍ୟବର ଭାଇସ୍ ଚାନ୍ସେଲର ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ପ୍ରଫେସର ସଞ୍ଜୟ ଶତପଥୀ ସାର୍, ମୁଖ୍ୟ ବକ୍ତା ସ୍ୱାମୀ ପରମାନନ୍ଦ ସରସ୍ୱତୀ ମହାଭାଗ, ନିମନ୍ତ୍ରିତ ଅତିଥି ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ସୀମାଞ୍ଚଳ ମିଶ୍ର ସାର୍, ଚେୟାରପର୍ସନ୍ ପିଜି କାଉନସିଲ୍ ମେଜର ଜୟଦେବ ସାହୁ ସାର୍, ଖୁସବୁ ମ୍ୟାଡ଼ାମ, ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ ପରିବାରର ସମସ୍ତ ସଦସ୍ୟ ସଦସ୍ୟା, ସମସ୍ତ ବୁଦ୍ଧିଜୀବୀ ବନ୍ଧୁଗଣ, ସମସ୍ତ ସାହିତ୍ୟ ପ୍ରେମୀ ବନ୍ଧୁଗଣ, ସମସ୍ତ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ, ଭଉଣୀ ଓ ଲିପ୍ସା, ଆଜି କଳାହାଣ୍ଡି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର 49ତମ ପ୍ରେରଣାଦାୟୀ ବକୃତମାଳା ଉତ୍ତିଷ୍ଠର ଅବସରରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନମସ୍କାର, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ଆଜିର ପ୍ରସଙ୍ଗ ଆଧୁନିକତା, ବିଜ୍ଞାନ ଓ ଭାରତୀୟ ପ୍ରାଚୀନ ସଂସ୍କୃତି ବିଷୟରେ ଆମର ଶ୍ରୋତା ମଣ୍ଡଳୀଙ୍କୁ ଉତ୍ସାହିତ କରିବେ ସ୍ୱାମୀ ପରମାନନ୍ଦ ସରସ୍ୱତୀ ମହାଭାଗ। ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଆମ କଳାହାଣ୍ଡି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ ପରିବାର ତରଫରୁ ଆମେ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛୁ। ଆଜିର ଯେଉଁ ପ୍ରସଙ୍ଗ, ଭାରତୀୟ ପ୍ରାଚୀନ ସଂସ୍କୃତି ସହିତ ଆଧୁନିକ ଯୁଗର ସଂସ୍କୃତି ସହିତ କ'ଣ ସାମଞ୍ଜସ୍ୟ ଅଛି, ବିଜ୍ଞାନ ସହିତ କ'ଣ ସାମଞ୍ଜସ୍ୟ ଅଛି, ସେ ଉପରେ ଆମକୁ ଉତ୍ସାହିତ କରିବେ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ସ୍ୱାମୀ ପରମାନନ୍ଦ ସରସ୍ୱତୀ ମହାଭାଗ। ଆମେ ଯଦି ଦେଖିବା ଭାରତୀୟ ପ୍ରାଚୀନ ସଂସ୍କୃତି ଓ ଆଧୁନିକ ଯୁଗର ପ୍ରାଚୀନ ସଂସ୍କୃତି ଠାରୁ ବହୁତ ଗୁଣରେ ଭଲ ଥିଲା ଓ ଉଚ୍ଚକୋଟୀର ମଧ୍ୟ ଥିଲା। କାହିଁକି କହୁଛି, ପ୍ରାଚୀନ ସଂସ୍କୃତିରେ ଶିକ୍ଷା ଗୁରୁକୁଲ ଆଶ୍ରମ ଥିଲା, ସେଠି ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ମାନଙ୍କୁ, ଛାତ୍ର ଛାତ୍ରମାନଙ୍କୁ ବିଭିନ୍ନ ବିଦ୍ୟା ଦିଆଯାଉଥିଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ମଧ୍ୟ ଆମର ବିଭିନ୍ନ ବିଭାଗରେ, ଓଡ଼ିଶା ସରକାରଙ୍କର ବିଭିନ୍ନ ବିଭାଗରେ ମଧ୍ୟ ଆଶ୍ରମ ଗୁଡାକ ଖୋଲାଯାଇକି ପାଠ ପଢ଼ାର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଉଛି। ପ୍ରାଇଭେଟ ଅନୁଷ୍ଠାନ ମଧ୍ୟ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନଙ୍କ ଶିକ୍ଷା ବିକାଶରେ ତାଙ୍କୁ ଶିକ୍ଷା ଦାନ କରାଯାଉଛି। ଯଦି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟକୁ ଦେଖିବା, ପ୍ରାଚୀନ ସଂସ୍କୃତି, ପ୍ରାଚୀନ କାଳରେ ବୈଦ୍ୟରାଜ ମାନଙ୍କର ଭୂମିକା ଅଧିକ ଥିଲା, ବର୍ତ୍ତମାନ ମଧ୍ୟ ଅଛି। ଆଉ ଯଦି ଆଉ ଦେଖିବା ପ୍ରାଚୀନ ସଂସ୍କୃତିରେ ଘର ତିଆରି ଶୈଳୀ ଦେଖିବା, ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ବାସ୍ତୁକୁ ଅନୁସରଣ କରୁଥିଲେ। ଯଦି ଦେଖିବା ମହେଞ୍ଜୋଦାର କଥା କୁହନ୍ତୁ, କିମ୍ବା ହରପ୍ପା କଥା କୁହନ୍ତୁ, କିମ୍ବା ଆମର ନୂଆପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାର ମାରାଗୁଡ଼ା ସଂସ୍କୃତି କୁହନ୍ତୁ, ଏମାନେ ସବୁ ବାସ୍ତୁ ବିଜ୍ଞାନକୁ ଫଲୋ କରୁଥିଲେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ମଧ୍ୟ ଆମର ଯେତେ ଆମ ଜିଲ୍ଲାରେ କିମ୍ବା ଆମର ଟାଉନ ମାନରେ ଯେତେ ଘର ଦ୍ୱାର ତିଆରି ହେଉଛି, ସବୁ ବାସ୍ତୁକୁ ଫଲୋ କରୁଛନ୍ତି। ପ୍ରାଚୀନ ସଂସ୍କୃତିରେ ଯଦି ଦେଖିବା ରାମାୟଣ ମହାଭାରତର କଥା ଟିକେ କହିବା, ମୁନି ଋଷି ମାନେ, ରାଜା ରାଜା ରାଜୁଡ଼ା ମାନେ ଯିବା ଆସିବା ପାଇଁ ତାଙ୍କର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଗୋଟେ ବିମାନ ଥିଲା, ରାବଣଙ୍କର ପୁଷ୍ପକ ବିମାନ ଥିଲା, ଦଶରଥଙ୍କର ରଥ ଥିଲା ସେମାନେ, ଏବଂ ମୁନି ଋଷି ମାନଙ୍କର ମଧ୍ୟ ମନଯାନ ଥିଲା, ସେମାନେ ଯୋଉଠିକି ଚାହୁଁଥିଲେ ସେଠିକି ଯାଇ ବି ପାରୁଥିଲେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୁଗରେ ମଧ୍ୟ ଆମର ରାଜା ରାଜୁଡ଼ା ଯୋଉମାନେ ଅଛନ୍ତି, ଯୋଉମାନେ ଯାହାର ୱେଲ୍ ଟୁ ଡୁ ପରିବାର ଅଛନ୍ତି, ଯାହାର ବିତ୍ତଶାଳୀ ପରିବାର ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ହେଲିକପ୍ଟର ଅଛି, ଏରୋପ୍ଲେନ୍ ଅଛି। ତେଣୁ ପ୍ରାଚୀନ ଯୁଗରେ ମଧ୍ୟ ସାଇନ୍ସର ବ୍ୟବହାର ଥିଲା, ଆର୍ଟ କଲଚର ସବୁ ଏଗୁଡ଼ାକ ପ୍ରାଚୀନ ସଭ୍ୟତାର ମଧ୍ୟ ମାନେ ଥିଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୁଗରେ ମଧ୍ୟ ସେଗୁଡ଼ାକ ଅଛି, ଆର୍ଟ ଅଛି, କଲଚର ଅଛି, ସବୁ ଅଛି। ତଫାତ୍ ଏତିକି ଯେ ପ୍ରାଚୀନ ଯୁଗର ବିଜ୍ଞାନ ଯେତେବେଳେ ଯୁଦ୍ଧ ହଉଥିଲା, ଯଦି ଆମେ ମହାଭାରତ କଥା ଦେଖିବା, ଆମର ମହାଭାରତ ଯୁଦ୍ଧରେ ଅର୍ଜୁନ ଗୋଟେ ପର୍ଟିକୁଲାର ନିଜର ଶତ୍ରୁକୁ ପ୍ରହାର କରୁଥିଲେ ଯୁଦ୍ଧରେ, କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଧୁନିକ ଯୁଗର ଯୁଦ୍ଧରେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା, ୟୁକ୍ରେନ ଆଉ ରଷିଆ ଆଉ ସେଇ ପର୍ଟିକୁଲାର ଶତ୍ରୁ ନୁହଁ, ନିରୀହ ଜୀବନ ମାନେ ନିରୀହ ଲୋକଙ୍କୁ ଟାର୍ଗେଟ କରି ଲକ୍ଷ୍ୟ କରି ମାରୁଛନ୍ତି, ଏଇଟା ହଉଛି ତଫାତ୍। ତେଣୁ ଆଜିର ଏଇ ଅବସରରେ ଆମକୁ ଉତ୍ସାହିତ କରିବେ ମହାଭାଗ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ସରସ୍ୱତୀ ମହାନନ୍ଦ ଜୀ, ତାଙ୍କୁ ଆମେ ପୁଣି ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛୁ ଏବଂ ଏତିକି ମୋର ବକ୍ତବ୍ୟ ଶେଷ କରୁଛି। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନମସ୍କାର, ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍।
अशेष धन्यवाद आम प्रिय कुल सचिव श्री पीताम्बर भोई सार आपणकर स्वागत अभिभाषण पाई वर्तमान आमर समय आसी आमर आउ जणे अतिथि श्रीजुक्त सीमांचल मिश्र सार जी कि जणे अर्थ विशार थिले मध्य तांकर समाज प्रति अवदान बहुत रही से समाज उन्नति पाई सतत चेष्टित एवं साहित्यर उन्नति सकाशे मध्य से कार्यरत मु वर्तमान अनुरोध करिबे श्रीजुक्त सीमांचल मिश्र सार को से आज अतिथि परिचय प्रदान करिबा हेबे। समस्त को नमस्कार और शुभ अपराह्न। आज तिथि अनुसार शिव दमनिका और विष्णु दमनिका चतुर्दशी तथा आज भी जमी आगु सूचना दिगला आज हूँ गुड फ्राइडे तेबे मु समस्त को मो तरफ स्वागत जनाऊँ ये साधु उद्यम पर जो साधु उद्यम विगत वर्षे विगत पखापाखी वर्षे है कारण आम आउ दुईटा अध्याय पर आम बोधे 52 नंबर अध्याय बा गोटे वर्ष पूरण करवा तेरे 49 नंबर अध्याय को समस्त को मो स्वागत जनाऊँ मोर गुरुजन मान मोर आमर जो मैंने श्रोता अच्छा जो मैंने कलाहांडी विश्वविद्यालय जो मैंने अध्यापन रत अच्छा जो मैंने छात्र अच्छा अशेष अशेष शुभेच्छा जनाऊँ शुभेच्छा जनाऊँ मो सर्वप्रथमे आमर कुलपति प्रोफेसर संजय कुमार शतपथी जहाँ प्रचेषार यो उत्तिष्ठतम कार्य उत्तिष्ठत कार्यक्रम 49तम अध्याय पहुंची एवं आगामी सप्ताह आम आम 50तम अध्याय पालन करिबु। मु धन्यवाद जनइबि आमर कुल कुल सचिव पीताम्बर होई कलाहांडी विश्वविद्यालय कुल सचिव मु धन्यवाद जनइबि रिक्षा महाराणा को जो सलील कंठरे से स्वागत संगीत परिवेशन कले मु धन्यवाद जनइबि मोर सान भाई मेजर जयदेव साहू को एवं धन्यवाद जनइबि जो कि आगामी समय रे खुशबू अग्रवाल जी आमर धन्यवाद अर्पण करिवे से जहा हो गोटे जिनस स्पष्टीकरण करदे चाहे जे मु अतिथि नुहे यही अतिथि नुहे कारण मु यूनिवर्सिटी बहुत पाखे रोची बोधे जो मैंने अच्छा समस्त पाखे मुझे मुझे जेहेतु कलाहांडी यूनिवर्सिटी मु कलाहांडी सहित जड़ित अच्छी तेणु अनुष्ठान मोर तेणु मत आपने सामिल करे खुशी हे। आउ गोटे विषय वस्तु है अतिथि वक्ता परिचय प्रदान गोटे कथा रोची जे जड़े जड़े सन्यासी सन्यासी किसी परिचय न था सन्यासी जी कि समाज को त्याग करती परिवार को त्याग करती जहाँ समाज सांगे परिवार सांगे किसी संपर्क न था किंतु आमर स्वामी परमानंद सरस्वती विगत विगत 40-50 वर्ष है से निरंतर भाव रे समाज सेवार व्रती अच्छा से बर्तमान सामाजिक दायित्व बोध नहीं से आध्यात्म योग और ध्यान प्रचार प्रसार पाई से बर्तमान चेष्टित अच्छा से बर्तमान पारिवारिक संस्कार किभली भाव हम किभली भाव समाज जो सब कुसंस्कार रही तार किभली भाव दूरीकरण हम से विषय चेष्टित अच्छे ये मात्र बोध हुए परिचय आउ गोटे विषय मु सब कहे प्रायत जे जड़े वक्ता परिचय तार वक्तव्य तेणु मु भावुची वक्तव्य हमें परिचय हम तापर मु पदे अधे रखी आधुनिकता विज्ञान और भारतीय प्राचीन संस्कृति
ଭାରତକୁ ଆମେ ଯେମିତି କହୁ ଯେ ସେ ବିଶ୍ୱଗୁରୁ ହବ, ବିଶ୍ୱଗୁରୁ ଥିଲା, ବିଶ୍ୱଗୁରୁ ଅଛି, ବିଶ୍ୱଗୁରୁ ହବ, କାରଣ ଭାରତର ସଂସ୍କୃତି ବହୁତ ପ୍ରାଚୀନ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଆଧୁନିକତା ପଛରେ ଦୌଡ଼ୁଛୁ ଏବଂ ଏଥିପାଇଁ ବିଜ୍ଞାନ ହିଁ ଦାୟୀ। ବିଜ୍ଞାନ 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 ଭରସାରେ ଆମେ ଆଗକୁ ଦୌଡ଼ୁଛୁ। ଯେମିତି ଗୋଟେ ଛୋଟ ଉଦାହରଣ ନେବି ଯେ ଆମେ ଆଗ ପରସ୍ପରକୁ ଦେଖା ହେଲେ ଆମେ ନମସ୍କାର କରୁଥିଲୁ, ହାତ ଯୋଡ଼ିକିରି କର ଯୋଡ଼ିକିରି ନମସ୍କାର କରୁଥିଲୁ, କିନ୍ତୁ ଆଧୁନିକତାର ପଳେଇ ଆମେ ହାତ ମିଳିଲୁ, ହାଲୋ ହାଏ କଲୁ। କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ କରୋନା ଆସିଗଲା, କରୋନା ଆସିଗଲା ପରେ ଆମେ ପୁଣି ଆଉ ଥରେ ଆମର ପୁରାତନ ସଂସ୍କୃତିକୁ ଫେରିଗଲୁ। ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ ଯେ ଆମର ବିଶ୍ୱର ବଡ ବଡ ନେତା, ସେ ଆମେରିକା ହଉ, ଇଂଲଣ୍ଡ ହଉ, ଯୋଉଠି ହଉ, ସେଠି ଦେଖିବେ ଯେ ସେମାନେ ସବୁ ପରସ୍ପରକୁ ଦେଖିଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ହାତ ଯୋଡୁଛନ୍ତି, ଆଉ ହାତ ମିଳଉ ନାହାନ୍ତି। ତେବେ ମୋର କହିବାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହଉଛି ଆମର ଯୋଉ ଏଇ ବିଷୟବସ୍ତୁ ଆଜି ରହିଛି, ଆଧୁନିକତା, ବିଜ୍ଞାନ ଓ ଭାରତୀୟ ପ୍ରାଚୀନ ସଂସ୍କୃତି, ଏଇଟା ଟିକେ ଟିକେ ମାନେ ଗୋଟେ ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱାତ୍ମକ ବିଷୟ। ମାନେ ଆଧୁନିକତା ଗୋଟିଏ ପଟେ ଏବଂ ଆମର ପ୍ରାଚୀନ ଭାରତୀୟ ପ୍ରାଚୀନ ସଂସ୍କୃତି ଅନ୍ୟ ପଟେ, ତେବେ ତାର ଯୋଉ ସଂଯୋଗ ସେତୁ କରିବେ, ସେଇଥିପାଇଁ ମୁଁ ଆଉ ବିଶେଷ ସମୟ ନେବି ନାହିଁ, ଅତି ଅଳ୍ପ ସମୟରେ ମୋର ଏ ବକ୍ତବ୍ୟ ରଖିବି। କାରଣ ଜୟଦେବ ସାହୁଙ୍କର ଗୋଟିଏ କଥା ମନେ ରଖିବି, ସେ ତାଙ୍କର ଯୋଉ କବିତା ଇଏ କରୁଥିଲେ, ମାନେ ଆଶୀର୍ବାଦ ଚାହୁଁଥିଲେ। ମୁଁ କିନ୍ତୁ ଏଇଠି ଚାହିଁବି ଯେ ସ୍ୱାମୀଜୀଙ୍କ ତରଫରୁ ଆଶୀର୍ବଚନ ଚାହିଁବି, ଆଶୀର୍ବଚନ ଚାହିଁବି ଆଗାମୀ ପିଢି ପାଇଁ, ଆଶୀର୍ବଚନ ଚାହିଁବି ଆଧୁନିକତା ପାଇଁ। ଯେତେବେଳେ କି ଆମେ ପାଶ୍ଚାତ୍ୟ ପ୍ରାଚୀନ ପାଶ୍ଚାତ୍ୟ ପୂର୍ବ ଏବଂ ପାଶ୍ଚାତ୍ୟ ଆମର ଯେ ଆମର ଯୋଉ ମାନେ ଆମର ଇଏ ଅଛନ୍ତି ଇଷ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ୱେଷ୍ଟ, ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇଷ୍ଟ ମାନେ ୱେଷ୍ଟକୁ ଯିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛୁ, ୱେଷ୍ଟର ଅନୁକରଣ କରୁଛୁ, ୱେଷ୍ଟର୍ନ ସୋସାଇଟି ଆମକୁ ଅନୁକରଣ କରୁଛି। ତେଣୁ ଯେହେତୁ ଜ୍ଞାନ ଦୃଷ୍ଟିରୁ, ଯେହେତୁ ବିଜ୍ଞାନ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ସେମାନେ ବହୁତ ଆଗରେ, କିନ୍ତୁ ତଥାପି ସେମାନେ ଆମକୁ ଯୋଉ ଅନୁକରଣ କରୁଛନ୍ତି ତାର କାରଣ କ'ଣ, ଏଇଟା ଆମେ ଏ ଆଜିର ଆଲୋଚନାରେ ଖୋଜି ପାଇବା। ତେଣୁ ବିଶେଷ କିଛି ହଉନାହିଁ ଏବଂ ଏଇସବୁ ଏଇ ଅବସରରେ ମୋର ପୂଜ୍ୟ ଫଣିନ୍ଦମ ସାର୍ଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି, ନମସ୍କାର ଜଣାଉଛି ଏବଂ ମୋର ବକ୍ତବ୍ୟ ଏଇଠି ସାଙ୍ଗ କରୁଛି। ଆଉ ମୁଁ ଫେରି ଯାଉଛି ମେଜର ଡକ୍ଟର ଜୟଦେବ ସାହୁଙ୍କ ପାଖକୁ, ସେ ପରବର୍ତ୍ତୀ କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଆଗକୁ ନେବେ। ଧନ୍ୟବାଦ, ଅଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍। ଆପଣ ଅତି ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଆଜିର ଅତିଥିଙ୍କର ପରିଚୟ ରଖିଲେ। ଆପଣ ଠିକ କହିଲେ ଯେ ସନ୍ନ୍ୟାସୀଙ୍କର ପରିଚୟର ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ ଏବଂ ତାଙ୍କର ବକ୍ତବ୍ୟ ହିଁ ପରିଚୟ। ଆପଣ ମଧ୍ୟ ଅତିଥି ନୁହନ୍ତି ବୋଲି କହିଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣ ଆମ ପରିବାରର, ଆମ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର, ତେଣୁ ଆପଣ ତ ସବୁବେଳେ ଆମ ସହିତ ରହି ଆମକୁ ଉତ୍ସାହିତ କରୁଛନ୍ତି। ତେବେ ଏବେ ଆସନ୍ତୁ ଶୁଣିବା ଏବଂ ଆଶୀର୍ବଚନ ନେବା ସ୍ୱାମୀ ପରମାନନ୍ଦ ସରସ୍ୱତୀଙ୍କଠୁ, ଯିଏକି ଅତୀତ ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନର ସମନ୍ୱୟ ସମ୍ପର୍କରେ କହିବେ। ଅତୀତ ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନର ସମନ୍ୱୟରେ ହିଁ ଭବିଷ୍ୟତର ସୃଷ୍ଟି, ଟ୍ରେଡିସନ୍ ଉପରେ ହିଁ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ଟ୍ୟାଲେଣ୍ଟ ରହିଥାଏ। ତେଣୁ ଆସନ୍ତୁ ଶୁଣିବା ସ୍ୱାମୀ ପରମାନନ୍ଦ ସରସ୍ୱତୀଙ୍କୁ। ମହାଭାଗ ଆପଣଙ୍କୁ ଆମେ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛୁ ଏବଂ ଆପଣଙ୍କର ଆଶୀର୍ବଚନ ରଖିବା ପାଇଁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛୁ। ଓଂ ଭଦ୍ରଂ କର୍ଣ୍ଣେଭିଃ ଶୃଣୁୟାମ ଦେବା ଭଦ୍ରଂ ପଶ୍ୟେମାକ୍ଷଭିର୍ଯଜତ୍ରା ସ୍ଥିରୈରଙ୍ଗୈ ସ୍ତୁଷ୍ଟୁବାନସସ୍ତନୁଭିଃ ବ୍ୟଶେମ ହି ଦେବହିତଂ ଯଦାୟୁଃ। କଳାହାଣ୍ଡି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର ପରିବାରର ଏହି ଆଲୋଚନା ସଭାରେ ଉପସ୍ଥିତ ଦେଖୁଥିବା ଶୁଣୁଥିବା ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କୁ ମୋର ବିଶେଷ ଅଭିନନ୍ଦନ। ସାଧୁ ପ୍ରୟାସ ଇଏ ବିଶେଷ ଭାବରେ ମୋବାଇଲ ଦ୍ୱାରା ଶୁଣିବା, କହିବା, ଦେଖିବା ଭାରତବର୍ଷରେ ଇଏ ଅଗ୍ରଣୀ ଭୂମିକାର ଯଦି କାହାକୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବାର ଅଛି ତାହେଲେ ସେ କରୁଣାକୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବା।
ये करोना बीमार कारण रो भारत वर्ष रो सब कार्यक्रम स्थगित स्तंभित हेथिबा बेले ये वर्चुअल मीटिंग गुड़ाक भारत वर्ष रो ऑफिस भारत वर्ष रो शिक्षालय भारत वर्ष रो क्लब भारत वर्ष रो अनुष्ठान गुड़ी को चलई रखी आओ यार ना गोटे प्रकार आधुनिकता ये आधुनिकता ये गर्व अनुभव करे विज्ञान रा आधार उपरे कौनसी भी आधुनिकता विज्ञान ठारु जदि दूरै जीव से अति शीघ्र अतीत हे जीव सेति में अमर जो आलोचना विषय विषय तो गोटिए किंतु तीनोटी उपविषय ता भीतर अछि गोटेला आधुनिकता शिशु जन्म हेबा परे दुई तीन वर्ष परे ये आधुनिकता सहित निविड़ भावे संश्लिष्ट हो जाए प्रत्येक वर्तमान को आम आधुनिकता कही पार आ प्रत्येक वर्तमान प्रत्येक क्षण रे शिशु ठार नहीं बड़े बड़े वैज्ञानिक पर्यंत स्वप्नर दुनिया आग को भाविकरी चाहे से भूगोल आलसार पूर्ति हो चाहे देश देश भितरे युद्धर आवश्यकतार ज्ञान विज्ञान पाई हो किमा दुनिया रे समस्त देश भितरे मोर वर्चस्व किमिति स्थापित हबो प्रतिष्ठित हबो एही प्रतियोगिता कारण रु सबु आधुनिक विचारधारा विज्ञान उपरे निर्भर हेता किंतु ये दुईटा जाकर गोटे त्रिभुज दुईटा बाहु किंतु त्रिभुज गठन पाई आउ गोटे बाहु निश्चित दरकार विज्ञान एवं आधुनिकता ये अतीत को भूली करी केबे हेई पारिबनी जेमते आमे कौनसी भी चारि महला दस महला कोठा तयारी कला बेलकु आमे सही अनुपात रे तार निहटा कुड़ी था तार पिलर गुड़ाक स्तंभ गुड़ाक से मजबूत र कल्पना प्रथम रु कर दिया जाय था आमर सौभाग्य भारतीय मानकर अनादि अनंत काल रो अनादि एथि पे कहली तार तारीख तार दिन गणना शेष पर्यंत वैज्ञानिक माने पुराण पहुंची पारी नहीं हजार हजार सहस्र जुगी अने एक हजार सहस्र जुग सकाळु संध्या एक हजार सहस्र जुग संध्या रु सकाळ गोटे ब्रह्मांकर गोटे दिन गोटे कल्प एही भलिया हजार हजार कल्प जाई सारला आउ आमे समस्ते प्रतिदिन संकल्प मंत्र रे पढ़ी था भारतीय माने विशेष कार्यक्रम रे जे वर्तमान श्वेत बाराह कल्प चली छी ता भितरे केते मनवंतर केते सहस्र युग चली जाय छी एही भलिया युग युगर चिंतन युगर युगर कल्पना युगर युगर गणना करूतबा समय रो भारतीय विज्ञान आधारित अतीत अटे जाव को हमें संस्कृति कहि पारिबा अर्थात ये त्रिभुज भितरे तीनोटी बाहु संस्कृति आधुनिकता एवं विज्ञान ये त्रिभुज रे तीनटा दृष्टिकोण भी अछि तीनटा कोण अंकन करे प्रत्येक कोण रे प्रत्येक बाहु रे संयोग हेता है आओ ये तीनोटी बाहु भितरे थिबा क्षेत्र को संपूर्ण विश्व ब्रह्मांड किंबा देश विदेश इंती कहि पारिबा अर्थात आमर भारतीय संस्कृति रो जेते भी चिंतन कल्पना ये अनुभव द्वारा वर्ष वर्ष परे एटी परीक्षा परे संस्कृति रूप नहीं सारी छे संस्कृति कहा को कहिबा प्रत्येक जीव प्रत्येक मनुष्य जन्म रु तार निजस्व प्रकृति आधार परे से आगे निजर नित्य कर्म निजर आवश्यकता निजर रुचि निजर मानसिक चित्रण मानसिक आकांक्षा
कामना कल्पना ये सब तार स्वभाव अनुसार आगे छोट छुआ थिबा पर्यंत मां र खीर पीबा ठुरु आरंभ करी धीरे धीरे चॉकलेट धीरे धीरे आउ किछि जो परिवार रे जो परिस्थिति रे से जन्म हेतिबा सही अनुसार तार स्वभाव बढ़िबा प्रकृति अने प्राकृतिक आधार उपरे। उदाहरण स्वरूप आम कलाहांडी जंगल रे से त्वामूल रामपुर से उपरे थिबा कोनसी घाटी रे जदि जाई करी चिंतन करिबा अनुध्यान करिबा सेई घाटी उपरे कोठी बजार बसुथिबा सप्ताह को गोटिए जणे वनवासी आदिवासी बजार को जाउची तार नाती को पचारुची नाती बजार को जाउची तो पई कोन आडी आज री वैज्ञानिक युग रे भी आधुनिक युग रे भी सेई स्वामूल रामपुर पहाड़ पर से छोटिया छुआ तार अजा कह अजा से खजा आम समस्त जानी छोट बेले खाई भी खजा गोटे बेसन रियारी कड़ा लगे दात को बहुत भाव गाँ गाँ प्रचार होता बरा आणबु मीठा बरा किंतु केबे भी कल्पना के शुणी देखी पहाड़ बण पहाड़ आदिवासी छुआ तार अजा को कह पिजा आणबु बरगण आ आधुनिक समाज रे सब व्यवहार हेले भी से जो प्रकृति रे बसवास करुची से प्रकृति को ये पिजा बर्गर जाई पारे नहीं ये गुपचुप इत्यादि जाई पारे अर्थात ये होची प्रकृति जनित तार स्वभाव तैयारी हुए आओ से प्रकृति अनुसार तार कामना कल्पना तैयारी ये प्रकृति जेते जेते आगु बढ़े सही छुआ सही बढ़ी ची ठीक अच्छी तापरे पढ़िया पई जदि आसीबो ब्रजमोहन हाई स्कूल को भवानी पटना को पुनी कॉलेज को जीव तार से प्रकृति खाइबा प्रकृति पिंधिबा प्रकृति धीरे धीरे आउ आगु को बढ़िबो टिके आधुनिकता आड़ी पास ये आधुनिकता भितरे गोटे कथार आमे देखिथिबा आम मान को जीवन भी सेटा घटिथिबो आधुनिकता कहले जन धोती पिंधा लोक जितने सहर को आसुची से देखुची सब फुल पैंट पिंधती से भावुची ये फुल पैंट पिंधा आधुनिकता फिर देखला लोक टाई पिंधि टाई पिंधा आधुनिकता एमती करी करी धीरे धीरे चामच रे खाइबा ठुर आरंभ करी करी बाजार रे होटल रे मिलतवा जिनिस को बरा दे करी घर को आनिबा याकु से अप टू डेट अवस्था आधुनिकता बोली विचार करे किंतु से विचार जानी पारे नहीं जे ये जो आधुनिकता कथा कहूचु एटा वास्तविक पाश्चात्यकरण विदेश रु आम देश को आसीथिबा विभिन्न सभ्यतार गोटे प्रकार व्यवसायीकरण पद्धति रे आसीथिबा जिनिस गुडीक प्रचार पाई आपण माने जो माने 30-40 वर्ष पूर्वरु जवान थे अनुभव करमायण सीरियल चलता रामायण सीरियल गाँ गाँ भी प्रचारित टीवी ना ब्लैक एंड व्हाइट सब देखुले जहा पाखे सब जमा होते सीरीयल मझे मझे एडवर्टाइजमेंट गुडाक आस गोटे एडवर्टाइजमेंट जे हनुमान जी गोटे जगार डेई पड़े आई पड़ी जिते जय श्रीराम कहले से समय पर्दा चेंज हो गला संगे संगे एडवर्टाइजमेंट आसीगला आ बाथरूम भितर फवारे गोटे छुआ स्नान करुची संगे संगे तंदुरस्ती के लिए लाइफ बॉय लोके भाविले गाँव लोक भाविले बोध हनुमान जी जो डिया मारे ताकत आसला ये लाइफ बॉय साबुन लगेबा द्वारा आस सीता माता बस पंचवटी रे से समय रे भगवान राम आउ सीता भितर किसी टी थटा परिहास चली समय रे राम कौन कहले गोटे फूल को देखिकी सीता माता हसीदे अब से हसीबा पोज परे परे पुणी सीन आउट हो गला पुणी एडवर्टाइजमेंट दांतों की सुरक्षा के लिए कलगेट इस्तेमाल कीजिए अब माँ माने भी से मु तो आसली गोटे गाँ को जाती कह कलगेट कि माने गाँव लोक से कलगेट कौटू जान ला सिनेमा रामायण सीरियल एडवर्टाइजमेंट साइट टू देखला ये स्वाभाविक
ଜଣେ ନିଜକୁ ଆଗକୁ ବଢିବ, ଟିକେ ଆଧୁନିକ କରିବ, ଏଇ ନାଁରେ ବାହାରୁ ଆସୁଥିବା ଖବରକାଗଜ ମାଧ୍ୟମରେ, ପ୍ରଚାର ପତ୍ର ମାଧ୍ୟମରେ, ଆଜିକାଲି ଯୁଗରେ ଟିଭି ମାଧ୍ୟମରେ ବ୍ରେକିଂ ନ୍ୟୁଜ୍ ପରେ ସବୁ ସମୟରେ ଯୋଉ ଆଡଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟ ଗୁଡାକ ଆସେ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ମିନିଟର ଶୋକୁ କେହି ନା କେହି କମ୍ପାନୀ ନିଜର ଧନ ବଳରେ କିଣୁଥିବା କାରଣରୁ ସେଇଟା ବେଶୀ ଲୋକଙ୍କର ମସ୍ତିଷ୍କରେ ପଡେ। ବାସ୍ତବିକ ୟାର ନାଁକୁ ଲୋକେ ଆଧୁନିକତା କହନ୍ତି, ଇଏ ବାସ୍ତବିକ ଆଧୁନିକତା ନୁହେଁ, କାରଣ ଇଏ ଆଧୁନିକତା ବିଜ୍ଞାନ ସମ୍ମତ ନୁହେଁ। ତାହେଲେ ଆମେ ଯୋଉ ଆଧୁନିକତା କହୁଛୁ, ଆମର ଆଧୁନିକତା ହଉଛି ନିହିତ ପୁରୁଣା, ନିହକୁ କେବେ ଆଧୁନିକରଣ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ, ନିହଟା ବୈଜ୍ଞାନିକରଣ ହେବା ଦରକାର। ଉପରକୁ କେତେ ଆଗକୁ ଉପରକୁ ବଢିବ, କେତେ ମହଲା ହବ, ସେଇ ଅନୁପାତରେ ତଳର ନିହକୁ ମଜବୁତ କରିବାକୁ ପଡିବ, ଉଚିତ ପ୍ରକାର ପ୍ରମାଣରେ ବାଲି ଦେବାକୁ ପଡିବ, ଉଚିତ ପ୍ରମାଣରେ ସେଠି ତାକୁ ସିନିଆ ଦେବା ଦରକାର, ପାଣି ଖାଇବ, କେତେ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଅଛି ଘର ବନେଇବା। ଯଦି ନିହ ଦୁର୍ବଳ ଅଛି ତାହେଲେ ଉପରର ବିଲ୍ଡିଂରେ ଫାଟ ଆସିବ, ଯଦି ବାଲି କ୍ୱାଲିଟି ନାହିଁ, ଛଡ଼ର କ୍ୱାଲିଟି ନାହିଁ, ଶୀଘ୍ର ସେ ଯିବ। ଆପଣମାନେ ଅନୁଭବ କରୁଥିବେ ଏଠି ରାଜବାଟି ଅଛି, ଏଠି ପୁରୁଣା ପୁରୁଣା ଜୟପାଟନା ଯିବା ବେଳକୁ ବ୍ରିଜ ଗୁଡାକ ଥିଲା, ମୁଁ ଦେଖିଛି ସେ ବ୍ରିଜ ରେ ଛୋଟିଆ ହେଲେ ବି ଶହେ ଶହେ 200 ବର୍ଷ ବିତିଗଲା ପରେ ତାକୁ ଭାଙ୍ଗିବା ପାଇଁ ମାସ ମାସ ସମୟ ଲାଗିଥିଲା। ଆଉ ଆଜିକାଲି ବ୍ରିଜ ଗୁଡାକ ବେଶୀ 50 ବର୍ଷ ଗଲା ତ ହୋଇଗଲା, ବିଲ୍ଡିଂ ଗୁଡାକ ବି ସେଇଭଳିଆ, ଆଜି ବି 100 ବର୍ଷର 150 ବର୍ଷର ବିଲ୍ଡିଂ ଗୁଡାକ ଅଛି, ତାକୁ ଭାଙ୍ଗିବା ପାଇଁ କଷ୍ଟ ହଉଛି। ତାହାର ଅର୍ଥ ଆଜିର ବିଲ୍ଡିଂ ତଥା କଥିତ ବୈଜ୍ଞାନିକ ଯୁଗର ବିଲ୍ଡିଂ ଏତେ ଭେଜାଲ ଅଛି, ସିମେଣ୍ଟ ବି ଭେଜାଲ, ବାଲି ବି କ୍ୱାଲିଟି ନୁହେଁ, ତ ୟାକୁ ଇଏ ଆଧୁନିକତା କଣ ବିଜ୍ଞାନ ସମ୍ମତ ଅଛି? ବିଜ୍ଞାନ କହିଲେ ଯାହାର ସ୍ଥାୟିତ୍ୱ ରହିବ, ଯାହାର ଦୃଢ଼ତା ରହିବ, ଶରୀର ଉପରେ ମନ ଉପରେ ଦୁଷ୍ପରିଣାମ ହଉନଥିବ, ଜ୍ଞାନର ବିରୋଧୀ ନଥିବ, ବିଶେଷ ପ୍ରକାରର ଜ୍ଞାନ ହେଇଥିବା କାରଣରୁ ଜ୍ଞାନକୁ ଆଉ ଟିକେ ବ୍ୟବହାରିକ କରିବାର ନାଁ ହଉଛି ବିଜ୍ଞାନ। ଜ୍ଞାନର ବିପରୀତ ନୁହେଁ ବିଜ୍ଞାନ, କିନ୍ତୁ ଇଏ ଯୋଉ ଆଧୁନିକତା ଶବ୍ଦ, ଇଏ ବାସ୍ତବିକ ଦୁନିଆର ବିଭିନ୍ନ ଦେଶରୁ ଆସୁଥିବା ବିକୃତି ଗୁଡିକ ଆମ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଥିବା କାରଣରୁ ତାକୁ ଆମେ ଆଧୁନିକତା ନାଁରେ କରୁଛୁ। ସେଥିପାଇଁ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦଉଛି, ଯେମିତି ଆଧୁନିକ ସମାଜରେ ଆମମାନେ ଯେତେ ବି ଶ୍ରୋତା ଅଛୁ, ଆମ ଘରେ ଛୁଆମାନଙ୍କର ବାର୍ଥଡେ ପାଳନ ହଉଥିବ, ଆମେ ବାର୍ଥଡେ କୋଉ ପ୍ରକାର ରହୁଛି? କଣ ଆମର ଅଜା ବାପା ଯେତେବେଳେ ଜନ୍ମଦିନ ପାଳନ କରୁଥିଲେ ଭେଳା କରୁଥିଲେ, ଇଏ କେକ୍ କାଟୁଛୁ, କେକ୍ କାଟିକିରି ସେ କେକ୍ କୁ କାହାକୁ ଗୋଟେ ଖୁଆଇ ଦଉଛୁ, ସେଇ ଗଇଁଠାକୁ 4 ଜଣ ଖାଉଛନ୍ତି, ଆଉ ଶେଷରେ ସେ କେକ୍ ଟାକୁ ମୁହଁ ମାନଙ୍କୁ ଫିକୁଛୁ, ଇଏ କଣ ସଭ୍ୟତା କି? ତ ଏଇଭଳିଆ ସ୍ଥିତିରେ ପହଞ୍ଚିଗଲୁ ଆଧୁନିକତା ନାଁରେ, ଆମେ ଟିକେ ବି ତାର ବିଜ୍ଞାନ ବୁଝିଲୁ ନାହିଁ, କୋଉ ସିନେମାରେ କାହାର ଜନ୍ମଦିନ ପାଳନ ହଉଥିଲା ସେଇଟା ଆସିଲା, ତ ଆଧୁନିକ ବୋହୂମାନେ ବି ଯୋଉମାନେ ଟିକେ ଗ୍ରାଜୁଏଟ୍ ହେଇଛନ୍ତି, ଶିଖେଇ ଦେଇଛନ୍ତି, ସେମାନେ ବି ସେଇ ପ୍ରକାର, ଆମେ ମାନେ ବି ଆମର ବୁଢା ଅଜା ଗୁଡାକ ବି ତାକୁ ସ୍ୱୀକୃତି ଦେଇକିରି ଚାଲୁଛି, ତେବେ ମୁଁ ବିରୋଧ କରୁନି। କିନ୍ତୁ ଆମ ଦେଶରେ କିଛି ପରମ୍ପରା ଅଛି କି ନାହିଁ? ଆମର ଏଠି କେତେ ବର୍ଷ ବିତିଗଲା ଏଇଟା ଉଦାହରଣ ଯୋଗ୍ୟ ନୁହେଁ, ଆମେ କୋଉ ବର୍ଷରେ ପଦାର୍ପଣ କଲୁ, ଆଗାମୀ ବର୍ଷର ଚିନ୍ତନ, ଇଏ ହଉଛି ଆମର ଜନ୍ମଦିନ ଆଗାମୀ। ସେଥିପାଇଁ ବିଦେଶୀ ମାନେ ଯୋଉ ଆମକୁ କହିଲେ, ସେମାନେ ତ ପରଜନ୍ମ ଇହ ଜନ୍ମ ଇଏ ସବୁକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରନ୍ତି ନାହିଁ, ସେଇମାନେ ଗୋଟେ ପଦ୍ଧତି କଲେ, ଯାହାକୁ ଜଣକୁ ଯଦି 11 ବର୍ଷ ହଉଛି, 11ଟା ମହମବତୀ ଜାଳିବେ ଆଉ ସେ ଛୁଆକୁ ଯେ ଫୁଙ୍କି ଦେ, ମାନେ ସେ ଜୀବନର ଜ୍ୟୋତିକୁ ନିଜେ ଛୁଆ ଫୁଙ୍କି ଦେଲା, ୟାର ପଛରେ ଦର୍ଶନ କଣ ହେଲା? ଆମେ ଏଠି ଦୀପଟେ ଜଳିଲେ ତା ଭିତରେ ଅଧ୍ୟାତ୍ମ, ତା ଭିତରେ ଜ୍ଞାନ ଜ୍ୟୋତି, ତା ଭିତରେ ଭାଗ୍ୟ ଜ୍ୟୋତି, କେତେ ପ୍ରକାର ସମ୍ମାନ ଦଉ ଭାରତୀୟ ମାନେ, ଆମେ ଭାରତରେ ଜନ୍ମ ହେଇଥିବା ଯିଏ ବି ହଉ, ଯୋଉ ଧର୍ମର ଲୋକ ହଉ, ଭାରତୀୟ ସଂସ୍କୃତିର କିଛି ABC ଜାଣିଥିବା ଲୋକ, ସେ ଅନୁଭବ କରିବ ଆମର ଏଠି ଦୀପ ଚଳାଯାଏ, ଦୀପ ହଉଛି ଜ୍ଞାନର ଆଲୋକ, ଦୀପ ହଉଛି ଆମର ଭାବନା ଚିନ୍ତନର ପ୍ରଗତିର ସନ୍ଦେଶ। ସେଇଥିପାଇଁ ଆମର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଆଧୁନିକତା ବିଜ୍ଞାନ ଆଧାରିତ ହଉ,
आमर आधुनिकता आ विज्ञान टिके आमर प्राचीनता सहित संपर्क आम देशर दुर्भाग्य आमर पुराण शास्त्र वेद वेदांग उपनिषद भगवत गीता इत्यादि रे विज्ञान सम्मत अनेक कथा अछि। आमर जो मिसाइल मैन आदरणीय अब्दुल कलम आम राष्ट्रपति अतीत भारत वर्ष शिक्षक मानकर आदर्श भारतीय संस्कृति आदर्श मूर्ति ये पोखरण परमाणु टेस्ट परे परे सांबादिक पचारे कि आपण इतने जो सफलता अर्जन कले आपण श्रेय क्या देवे तो हसिकर कहले आप लोग भारतीय है ना, भगवत गीता मेरी ये सफलता का कारण भगवत गीता है। देखो तो जन वैज्ञानिक भगवत गीता पढ़िले से भीतर परमाणु विद्या खोजू आओ आमे सब जाक भगवत गीता प्रेमी भगवत गीता रे चंदन टीका देकरी लाल कना गुड़ेकरी ता ऊपर वैसा धूपकाठी चलेकरी से सरे पढ़ुछु कौन पे मुक्ति पाए। जन को पचारि आगे आपण मने ये गीता यज्ञ कौन पे करछन ना गीता यज्ञ खाली पूरा कलु आमे आओ 25 वर्ष भी पूर्ति हला 25 वर्ष गीता यज्ञ करथुलु आमे गीता पाठ करथुलु आज ता रौप्य जयंती पालन करछु मने कौन लाभ हबो ना को मुक्ति मिली बोला। अच्छा गीता पढ़ी मुक्ति मिले ठीक अच्छे। अच्छा मुक्ति मौला पर मिली कि बची था तो मिली तो समस्ते कह मौला पर मुझे कहल मरिया किए किए चाहू आज कहते हाथ उठे कि विचित्र प्रकार आमर संस्कृति प्रेम गीता प्रेम मरिया चाहू ना अथच मुक्ति कामना कर तुम रिमोट कंट्रोल मुक्ति मिले कि मूल जिनिस को गीता जने वैज्ञानिक से अन्य धर्मावलंबी हेले भी से गीता रो विज्ञान पाइल आमे मुक्ति चक्र पड़ी गीता को प्रत्यक्ष रूप पूजा करछु जप करछु पाठ करछु हवन करछु गीता हवन गीता रे कौन कहैछि बुझिलु ना सेति पई जो दिन बुद्धिजीवी समाज विज्ञानवादी समाज पुराण शास्त्र को अध्ययन करिवे से दिन पुराण भितर थिबा लुकायित विज्ञान भाव प्रकटी हो प्रणव ठीक से भाया जो मैंने पुराण प्रवचन इत्यादि दौंस घंटा घंटा से मैंने जदि टे विज्ञान आड़ को जाते ताहले सामंजस्य रहता से आमर अतीत को भी विज्ञान सहित जोड़ा जड़ित थिला। आज भी लौह स्तंभ आज भी भगवान कृष्ण मान 5000 वर्ष पूर्व से जो भेंट द्वारका समुद्र भितर जो द्वारका अच्छी से द्वारका एवं भी सैटेलाइट रे दिशुची तार प्राचीर तार भग्न मंदिर 5000 वर्ष पूर्व एटी वास्तु शिल्प केमती थिला कला केमती थिला। आज भी नालंदा तक्षशिला आज भी गोटे उदाहरण कर आज भी वैज्ञानिक युग रे गोटे जगार सात ताला बिल्डिंग तैयारी होता कलिकतार कथा कह संजोग को मुझे कलिकतारे थी 5 वर्ष बंगाल दायित्व कुटुंब प्रबंधन सिक्किम बंगाल अंडमान दायित्व तो से संजोग को से सात ताला मालिक सागर आम संपर्क थी भोजन पर डाक कथबार्ता मुझे कहली ये बिल्डिंग कहार किए बनई तो पाखे पुह बस कहले बापा बनई मुझे ना बिल्डिंग बनई किए बापा बन बापा पैसा दी बिल्डिंग बनला किए कह आम पाखे जन प्रख्यात इंजीनियर अच्छा डायरेक्शन मुझे इंजीनियर भी बनई कि इंजीनियर खाता रे बनई कागज रे बनई ड्रॉइंग करछि बिल्डिंग बनला किए तापरे टिके टिके झापसा झापसा बुझी पारले असल बिल्डिंग बनाऊची मिस्त्री कुली। आज भी चिंतन करूं तो अमर एटी कलाहांडी कॉलेज हो कि अमर जेते भी जिनिस जो मिस्त्री बनेची ता पाखरे को वैज्ञानिक जंत्रपाती अछि इंजीनियर पाखरे थाई परे किंतु मिस्त्री जे गोटे विटा इटा जोड़ी करी सात महला बिल्डिंग बनाऊची
ता पाखरे कौ जिनिष अछि आधुनिकतार कहंतु गोटे नटु अछि डेढ़ फुटिया रसी सहित बंधा गोटे एल नामक अच्छी जहाँ गुणिया बोल कहते एंगल पाई अच्छी आ गोटे करणी अच्छी ये तीन टा जंत्र रे से बिल्डिंग बनई दौ सब इटा तलर इटा सफा बिल्डिंग रहा सामानता कमी आसुची ये पुराणा शिल्पकला तो भारतीय शिल्पकला रामायण जुगर भी सही शिल्पकला आधार पर मंदिर बिल्डिंग तैयारी होता सही मिस्त्री कौ कलेज डिग्री पाई कौ हाई स्कूल सर्टिफिकेट अच्छे तृतीय क्लास पाठ पाठ पढ़ी कि नहीं पढ़ी से भाया सातमला बिल्डिंग तैयारी करणी से गुड़ी सूता मध्यम तार एंगल ठीक होमर संस्कृति रहा कि ये विज्ञान आधार पर कारण आज आधुनिक जुगरे भी से सब कम चली जिते भी आजिकल विज्ञान जुगरे जिते प्रकार भी पोल हौ आप ब्रिज हौ कि जिते भी बंध हौ जिते भी विज्ञान आगार हौ सब भी ये कुली मजदूर जाउछंती तो वैज्ञानिक आधार उपरे तांकर से रफा गईती सावल काम दौची कि नहीं हाँ मु आमे आधुनिकतार विरोधी नहु किंतु आधुनिकता ना रे से यूरोप को कॉपी करिबा से इंग्लैंड को कॉपी करिबा अमेरिका कॉपी करिबा एटा होची पाश्चात्यकरण एटा आधुनिकता नुहे आधुनिकता अर्थात वैज्ञानिक पद्धति से सब काम कर सका केतले उठिबो प्राचीन काल रु से रामायण लेखा राम उठुले प्रात काल उठी के रघुनाथा सूर्य तक प्रणाम करी जे पिता माता को प्रणाम करिबा आज भी बड़ बड़ वैज्ञानिक मैंने कहते कि सूर्य उदय पूर्व उठिले पूर्व किसी करापे सूर्य स्नान कले सका विटामिन डी देह पड़े अनेक चर्म रोग दूर हुए ये कथा तो आम आयुर्वेद रे ये कथा आम हजार हजार वर्ष पूर्व चली जिते कॉलेज रे जाइथिले पिला मन को पचारे भाई उद्भिद प्राण अच्छे प्रमाणित किए कले समस्त कहले सर जगदीश चंद्र बोस सत कथा भी मुझे सर जगदीश चंद्र बोस पूर्व रु कौन देश लोग जान नथिले आमे भी जो मैंने बयस लोक शुणुंट जे पाठ पढ़नी से एकदम से बंडाघाट एरिया हो कि स्वामरामपुर एरिया हो सेठी भी रातिर जदि किए काठी काटिया कि डाल काटा जीव तो से बुढ़ी आई कौन कह गई राति गच को काटती ना आज भी कहते से कौन सार जगदीश चंद्र बोस ये थियोरी को पढ़ी कि कलेज स्कूल पढ़ी से किसी न पढ़ी करी भी से कहि गई कह खट सही उठा नहीं से कबाट सही धरने से गच किंतु जीवंत गच को सही बोली कहे ये आयुर्वेद पद्धति देखी जिते बड़े चंद्रग्रहण कि अन्य समय औषधि संग्रह कर जाती कविराज मान चाउल क्षीर नहीं जाती से गच को पूजा करती पानी दिखती चाउल दिखती क्षीर दिखती गोटे प्रार्थना करती क्षमा याचना करती लोक कल्याण आप चेर टिके नब आप डाल टिके नब आप छाली नब गच सागर कथा हो प्रार्थना कर एटा को अर्थोडक्स एटा को आपण मैंने एकदम मूर्ख अंध कही पारती या पीछे अज्ञान अच्छी कि नहीं मु मझे 20 वर्ष पूर्व से झारखंड एरिया थी से सखुआ गच मैंने सर्गी गच बहुत शाल गच बहुत तो से जंगल उपर पहाड़ पर प्रशिक्षण केन्द्र थी कारण से बनवासी आदिवासी जो गच को काटी दिए काटी सारापर गोटे ईटा कि पथर ताप रखी दिए मुझे पचारे काटले तो काटले ये ईटा पथर कौन पे रखुच से कह आजा ईटा पथर रखिले पुणी गच पिकेब मान बड़ हम कौन विज्ञान अच्छी ताकि खोजा दरकार कि भी गोटे परंपरा को विश्वास कर प्राचीन काल रु जिते पद्धति आज भी अच्छी आज भी आयुर्वेद आचार्य हूँ घर रजाई हूँ कि कहते जड़े पचारे आज्ञा ये ग्लास तो इंग्लिश शब्द
ये ओडिया रे संस्कृत रे पानी पीबार ग्लास को कौन कहवा मु कहले ग्लास आमर एटी व्यवहार हो नथला आमर एटी छोट छोट गोड़ू गुड़ाक व्यवहार होता आउ खाइबा समय रे तो पानी पीऊ नथिले लोक जोटा आज विज्ञान कहूछि सेतिबे आमर एटी आचमन व्यवस्था थिला आजिकल केवल केते पंडा पुजारी माने आचमन टी करछन आगे पूरा भारतीय समाज आचमन करता आचमन रे हाथ मान आमर ये पापुली को मोड़ला परे तीन चामच पानी निश्चय पड़े गोटे चामच पानी पूरा सेटा को थरे पान करियो एमती तीन थर पान कला परे भोजन करियो एने प्रथम तीन थर एने तीन चामच पानी गला गला सफाई गला मझे पानी पी खाई सारा पर पुणी तीन थर पानी आचमन कला पर गला सफाई गला आ जेते बे पानी पीऊते छोट छोट पात्र गुड़ा टेक पीऊते ओठ भी लगो ना से ग्लास रहा हाँ बड़ बड़ राजा जमीदार माने बड़ सुंदर आकार कर मदिरा ग्लास भाया मदिरा पात्र कहते ग्लास तो यही भाया आमर किसी प्राचीनता धीरे धीरे आग को गला आपने शुणी थे कि नहीं किए जानी चंद्रगुप्त से मुरा को बाहर कारण मुरा सेल्युकस रही विदेशी कारण चंद्रगुप्त माता विरोध कले से मुरा को हत्या करने चंद्रगुप्त को भी हत्या करने चेष्टा कले तो चाणक्य चंद्रगुप्त गोटे विशेष प्रकार धातु बर्तन यादि कौन सी भी खाद्य विष प्रयोग से बर्तन में पड़ा खेणी तार रंग बदली अभी ये रिसर्च विषय से बर्तन टा कौ आधार पर कौन रसायन पकड़े अनेक विद्या इंग्रेज मान आसवा पर अनेक विद्या को एटा माइथोलॉजी विद्या एटा मिथ्या एमती कह आम भितर अविश्वास निर्माण कले आम अतीत प्रति से अनेक शास्त्र अनेक विद्या लुप्त हो गला अनेक औषध गुड़ाक लुप्त हो गला से आमर भी दायी आमर बुद्धिजीवी से जो मैंने थे से मैंने क्या बतेले ना उचित शिष्य को दब बोल कहला पर से उचित शिष्य के मिलने नहीं अनेक बड़ा चली गला अनेक ज्ञान अनेक गुण अनेक श्रेष्ठ जिनस चली गला से आमर अतीतर आज भी तार मर्यादा थी भी आज भी सैटेलाइट रे जिते बड़े से राम सेतु फोटो देखुं किमती को पद्धति से आतु बांधिकी जा अल्पकालिक सेतु ये सब रिसर्च विषय हूँ कहूँ भी अनेक प्रकार आम ये प्रत्येक मंत्र बेल को भारतीय संस्कृति ओम बोली उच्चारण कर ये तीन टा अक्षर ओ उ म संयोग हुए आम ये घंटनाद करमर ये घंटी बजुच आम ये शंखनाद करे बजेबारे ये शंख शंख नामक ये जीव को कहीं स्वीकृत कल आम आदि भाषा सिंह को कहीं सिंगी बाजा बजाती अबे ये शब्द कौन विज्ञान अच्छी स्वर विज्ञान रे कौन प्रभाव अच्छी लोकंर मनस्तत्व कौन प्रभाव अच्छी वीर रस कौटा से भर करुण रस कौटा किसी शब्द पगल करदेव जमी आजिकल आधुनिकता डीजे ये डीजे सुनला पर घर कांथर से धूली गुड़ाक झड़ी पड़ी अनेक कान पर्दा फाटे डीजे ये अनिष्टकारी आधुनिकता कि आमर प्राचीन काल अच्छी बड़ बड़ निशाण बड़ बड़ युद्ध भूमि बाजुवा कि युद्ध भूमि बाजुवा बाद्य मंदिर बाजु ना कि आजिकल तो से युद्ध भूमि बाद्य बाहर बाजुची कौन से मंदिर गुड़ाक कैसेट रूप से बाजुच किसी तार ना अज्ञानता कारण कहार अर्थ हूँ भारतीय संस्कृति ये विज्ञान आधारित जन्म हवा पूर्वर आमर मातृ गर्व केमती व्यवस्था हवा दरकार मार बापार कर्तव्य घर कर्तव्य यू आरंभ कर छुआ जन्म हवा पर स्कूल को जीवा पर्यंत आहाघर पर्यंत मरवा पर्यंत ये जीवन चक्र गर्भाधान मृत्यु पर्यंत ये दस प्रकार संस्कार कह जाए षोल प्रकार संस्कार से आम षोड़श संस्कार पद्धति अच्छी आज जुग किसी संस्कार आवश्यकता ना कम से कम जन डॉक्टर को भी पचारे बुर्लार से कह कम से कम तो सात आठ संस्कार तो जरूरी आम कहू आप संस्कार कहते आम गोटे प्रकार अलग वैज्ञानिक पद्धति कहचु
अर्थात से पुराणा जिनस को आधुनिक शब्द लेकिन कहवा दरकार संस्कृत कहीदे लाभ किसी ना आज विज्ञान छात्र को जदि अतीत को नेबार अच्छी तो से पुराणा जिसा पिटा शब्द मध्यम नहीं पारे आज बुझा भाषा विज्ञान अतीत बुझेवा दरकार से दृष्टि आम ये तीन टा जिनस को समन्वय कर आरंभ कहली ये तीन टा कौटा को छाड़ी हमने आमर विकास बिना आधुनिकत विकास हम विकास विज्ञान आधार हवा दरकार अवैज्ञानिक पद्धति विनाश आड़ को पलवा आज जमी रशिया युक्रेन रही ये आधुनिकता ये विनाश आड़ को जाऊँगी ये कंपटीशन विनाश आड़ को जाऊँगी आमर आमर देश चाहे भगवान राम हूँ आमर बड़ बड़ ऋषि मुनि हूँ एम भी दिने विश्व विजय करते कि आम के कौ देश आक्रमण कर आम रखी नौ आमर आपण मैंने समस्ते जानते राम विजयी हेले राम सेना विजयी है रावण विनाश है लक्ष्मण कहले आम एट रही जावा कि कहले ना एटा आमर भूमि नुहे यही भूमि रे अन्य अत्याचार को विनाश करने आमर सीता अपहरण कर बदलना भी एति कल कि बर्तमान विभीषण भाया भल राजा ये अच्छा छाड़ीदे आमर जननी जन्मभूमि स्वर्ग भी बड़ से जीवा ये हूँ आम संस्कृति आम विचारधारा आमर आज भी संकल्प पूजा पाठ कौठारे भी आम केवल निज देश निज समाज निज धर्म निज पर उन्नति कामना कर प्रत्येक जगार सर्वे भवंतु सुखी सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणी पश्यंतु महाकशी ये सर्वे भितर विश्व ब्रह्मांड आउे लंबा भी शांति पड़ी देव शांति अंतरिक्ष शांति विश्वदेव शांति वनस्पति शांति रोषदे शांति आप शांति आकुटा बाकी रहुने ब्रह्मांड सबुटी शांति रहु यही भाया श्रेष्ठ कल्पना ये भारतीय आर्य मुनि ऋषि मान आरंभ कर कारण आज भी मंदिर ठार नहीं प्रत्येक सत्संग अनुष्ठान रे आरंभ हो गोटे खुशी लगे आम समस्त को किसी कोड़े पचीस वर्ष पूर्वर इंग्रेज मान प्रभाव रु आमर आगे फिता कटा था प्रत्येक भवन उद्घाटन फिता कटा था किंतु आज आप देखते सब दीप प्रज्वलन आ दीप प्रज्वलन बेसिकली कर अब्दुल कलाम से जड़े मुसलमान भी से दीप प्रज्वलन करते जन अन्य मौलवी मान क्रिटिसाइज करेंगे किंतु ये दीप प्रज्वलन आम भारतीय संस्कृति या पचड़े दार्शनिक प्रभाव अच्छे वैज्ञानिक ये फिता काटवा आम कल्चर नुह तो यही भाया धीरे धीरे विद्रोह न करी ये आमर संस्कृति को पुरातन को ठीक अच्छे आम निहटा आओ हरिओम शुभुच कि हाँ शुभुच आज्ञा कह तो हाँ मटे ठीक अच्छे मुझे लास्ट तो यही भाया परिस्थिति रे आमे सामंजस्य करी आमर प्राचीन संस्कृति को विज्ञान आधार रूप रे आगेबा आ विज्ञान आधार रूप रे ये पुरातन निहज जत आगेबा ता उपरे बड़ा सुंदर सुंदर आधुनिकतार बाना उड़ेबा कलश स्थापन करबा आ विश्व गुरु हवा विश्व विजयी हवा सही दृष्टि रो आमर समस्त प्रचेष्टा दरकार मु अत्यंत खुशी यही आलोचना चर्चा रे अनेक अध्यापक अनेक बुद्धिजीवी अच्छा तो समस्त प्रचेषा ये सब आगे हो ना ये विषय वस्तु भी आसाना कि आज आधुनिक युग में ये सब विषय वस्तु ये शिक्षानुष्ठान आसवा पर निश्चित भाव मोर विश्वास अच्छी जे आग को आमर सब प्रकार आधुनिकता भी संस्कारित होकर आमर एकदम स्वर्णिम भविष्य आम देश विश्वगुरु प्राप्त ये कामना कर मोर वक्तव्य समापन कर धन्यवाद धन्यवाद स्वामी जी वास्तव रे भाषा ना ही आपण जो सुंदर भाव रे अभिभाषण दे अभिभाषण तो नुह ये अनुचिंतन कले एवं आम मानू से आम भारतीय संस्कृति को फेरी जीवाई जो प्रेरणा दिले वास्तव में ताहा भूली हबो नहीं स्वामी जी
आज आपण मानक भली साधुजन संत मानकर आवश्यकता रही आधुनिकता ना रे जेते बेले आमर संस्कृति रो अपसंस्कृति घटुचे सेते बेले आपण मानक भली साधुजन ही आम मानको ठीक बाट देखे पारिबे ठीक रास्ता देखे पारिबे आपण को वास्तव रे कलाहांडी विश्वविद्यालय निश्चित भाव रे मन रखिबो। अशेष अशेष धन्यवाद आपणको धन्यवाद पर्वरे तो पुणी थरे आपणको धन्यवाद दियाजिव जेते धन्यवाद देले भी मु भावुचि बहुत कम हम आपणको आमे निश्चित भाव रे आम विश्वविद्यालय रे सुनिबाकु चाहिबो। वर्तमान समय आसीछि सभापति अभिभाषण पई आज एप्रिल 15 तारीख विगत वर्ष अर्थात 2021 मसीहा एप्रिल 16 तारीख रे आशीर्वाद भावरे कलाहांडी पाई कलाहांडी विश्वविद्यालय पाई आशीर्वाद भावरे जगन्नाथ बोध पठेइथिले जने स्रष्टा जी की सृष्टि करिबारे प्रवीण धुरंधर से बोली जने प्रवीण सृष्टिकर्ता मु कहिबी मो भाषा रे काहेकि ना दीर्घ गोटे वर्ष होला मु मो कुलपति को देखि आसुछि केमिति सर्जनात्मक कार्यक्रम रे निजक नियोजित करछंती तेणु आज गोटे वर्ष पूरी जाइछि एवं से बोली एक दिन रे आज आमर एक कार्यक्रम उत्तिष्ठत निश्चित भाव रे आम पाई गर्व एवं गौरव आम कलाहांडी विश्वविद्यालय किभली भाव रे उत्तरोत्तर उन्नति करिब सेई चिंता ने आसी जांगु के प्रभु जगन्नाथ पठेछंती कलाहांडी को प्रथम थर तो आसीथिले एवं निजर किछि परिचय छाडीथिले किंतु एथर आसछंती पुणी थरे आसछंती आम विश्वविद्यालय को नूतन भाव रे बढ़िबा पाई नूतन दिग्दर्शन दबा पाई मु आमंत्रण जणैबी हमर प्रिय कुलपति प्रोफेसर संजय कुमार शतपथी सार को से आज एक वर्ष पूर्ति उपलक्षे यही उत्तिष्ठत निश्चित भाव आम मान दिग्दर्शन दबा हे कुलपति प्रोफेसर संजय कुमार शतपथी सार। स्वामीजी को मोर प्रणाम। निर्दिष्ट भाव जो कथा सब कुछ स्वामीजी छुईले से चिंता करिवार कथा ताको मनन करिवार कथा पिला बेलु मते मते गोटे कथा गर्व लागे जे मु सेई माटी रो संतान जोठी इंद्रदुम्न परी राजा कहि पारे जे मंदिर को मोर बोली कहिबा पई मो वंश रे केही न रहंतु जोठी पठाणी सामंतक परी लोकटिए केही खंड बाउंश काठी रो साहाज्य रे मापी पारे ग्रह ग्रहांतर रो स्थिति दूरता घूर्णन जोठी भीम भोई परी अंध बोली कहा जाऊथिबा मते तो जमा लागे नहीं से अंध थिबे बोली से लोक कही पारे आमे साधारण भावरे जो कथा विभिन्न जगह कहू सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत् से सर्व भितरे मु अछि तेणु मु जेतेबेले सर्वंक कथा कहुछि से भितरे मु मध्य भागीदार तांकठू आहुरी केही पाद आगुकु जाइकिरि भीम भोइंक परि स्रष्टा कहि पारन्ते मो जीवन पछे नरके पड़ी थाउ जगत उद्धार हौ तांकर कथाकु इंग्राजी रे कि अनुवाद करिछन्ति कहि हब नै किंतु न्यूयॉर्क रो यूनाइटेड नेशंस बिल्डिंग रो कांथरे लेखा लेट माय लाइफ रॉट इन हेल बट बी द वर्ल्ड सेड केते सुंदर कथा एमिति धाड़ी एमिति चिंतन पृथ्वी में कहार थिला परी लागे ना तेणु एमिति ए माटी रे जो स्वर्गीय चिंतन भरी रही छि सेई माटी को मु प्रणाम करूछि आ विशेष भाव रे
कलाहांडीर कथा जदि कहिबी स्वामीजी कहिला बेळकु मोर मने पड़ी जाउथिला कार्जी माझी लांजीगढ़ रो सेरके झुला बोली गोटे गाँ छोटिया गाँटे सेठी ता पाखरे जेतेबेळे जाई पहुँचिली किलोमीटर किलोमीटर धरी से तयारी करिछि केनाल पहाड़ उपरे झरणार जल को काटी काटी आणिकिरी क्षेत्र मड़ेछि आउ जेतेबेळे पचारिली आपणकर बयस एते हि गेलानी आपण चली पारु नाहंती वर्तमान आमे नुआ किछि कामर चिंता करिछु केमिति होबो आपण केमिति करिवे सेतेबेळे कार्जी मते कहिथिले बाबू आपण व्यस्त काई केउचंती मु माटी की छुई किरे कहि देबी को पटे पानी जीव फटे वंडरफुल टोपोग्राफी से की ज्ञान से लोक जदि आउ कोठी जन्म होई थांता जदि पाठ पढ़ी थांता पृथ्वीर एक श्रेष्ठ जलजंत्री भाव हुए तो जना जाई थांता किंतु प्राय 25 किलोमीटर रो केनाल तयारी करथिबा कार्जी माझी खाली गोटे धारा तयारी करी जाई चंती जो थिरे झरणार पानी को आणिकिरे पहुंचे हब क्षेत्र केमिति आसिबो ता बाट को सेमिति अनेक चरित्र गला वर्ष पद्मश्री पाई टाड़ी सुरुबाई जहाँ ना पद्म पूर्णमासी जानी 90,000 रु अधिक गीत से गाई किंतु को स्कूल द्वार मुह मारी नांती बा पाठ पढ़ी नांती कुई होची तांकर भाषा किंतु 90,000 रु अधिक गीत भजन गाई सारे केमिति सेमती आउ जणे पाठ न पढ़ी थिबा अनेक लोकंक सांगरे मु परिचित तो जुत पै निजुक बहुत छोट लागे से माने पाठ न पढ़ी किरी केते उपरे बाबा बुद्धनाथ दास सौ सौ कविता एमती बसिले गाइबे युद्धर समय रे मोर तांकर गोटे कथा मन पड़ुची जणे ओडिया किंतु विदेश रे रहुतिबा लोक आसिकिरी बहुत बड़ई देखेले केते आमे अग्रगति कलुणी गोटे स्विच टिपिले दिल्ली ध्वंस हो जीव गोटे स्विच टिपिले कराची ध्वंस हो जीव एमती बहुत कथा कहले तापरे मोर मन अच्छी बाबा कहले बाबू गोटे कुशटे आनल एटा गोटे घास भली जिनस हिमालय निवृत्त कंदर रे ऋषि माने जप करुचंती सह सह वर्ष धरिकिरी सौ वर्ष परे मध्ये जने बंचिबार कथा स्वीकार करा जाई न पारे किंतु से जप करुचंती आउ ये कुशरे बल भरुचंती जेते बेले इंद्रप्रस्थ जोटा वर्तमान दिल्ली सेटा प्रति विपद आसीबो विभिन्न दायित्व रे विभिन्न लोक अछंती किंतु दिल्ली उपर जतले विपद आसीबो जो ऋषि को सही दायित्व दिया जायछि से जानी परिबे आउ सेपटु जेते बेले आसुचि क्षेपणास्त्र से कुश को कहिबे जा से निर्देश दला परे आकाश मार्ग रे से क्षेपणास्त्र आउ कुशर भेट होबो तापरे क्षेपणास्त्र जोठी आसीथिबो सेठी जाकिर फुटिबो ए कुश जोठी जाइथिबो सेठी के आसीबो आउ से ऋषि से दिन टू मुख्य होइजिबे तांकर काम सरीजिब ये केवल गोटे उदाहरण मात्र तेणु कथा हूँ कई अक्षर पाठ पढ़ी देले गोटे डिग्री पाइले गोटे पीएचडी पाइले बा डिलीट पाइले लोक ज्ञानी हो जाए ना गोटे कृषक जी मेघ देखिकी जापे ये मेघ बर्षिब कि ना से बर्षर पापा को देख जापे एथर मु को प्रकार बिहन व्यवहार करी जे सका देखिक जापे आज दिन अवस्था कौन हम से लोक मान भितर जो स्थित प्रज्ञता अच्छी जो शक्तिर प्राचुर्य अच्छी ताकू आम भाविपर ना कलना करना गोटे कथा कहीक सारि जोटा मत गुरु प्रतिम चंद्रशेखर रथ कही कथाटी है समुद्र भीतर नाटे चली बलिष्ठ बाहूवा नाउरी सी भावुची मु जुआड़े चाहेबी सियाड़े जीवि ए ना मोर ए समुद्र मोर ए कात मोर ए गति मोर अधीन किंतु हठात लक्ष्य करुची जे सी गोटे आड़े ना बाहिला बेलू नाटा अन्य आड़े जाऊची
से भावुच अरे कौन पवन रति बेसीगला कि मो तलेरे पवन लगला कि देखुची ना पवन आउ गोटे पटे ये चाहूँ जीवाक आ गोटे पटे पवन आउ गोटे पटे तापर जापी जे जुआर आसी जुआर जेणे ना को टाणी ना सियाड़े जीव तेणु मांसपेशी शक्ति जदि दस पवन रक्ति हूँ तीस आउ जुआर शक्ति है षाठी तेणु जुआर जुआड़े हाथ जदि से पटे चले आमे से पटे जीवा चेष्टा कर दुर्योधन पाखरे जिते बड़ थिले कौन हम जुआर हूँ शांति प्रतिष्ठा पाई सत्य प्रतिष्ठा पाई धर्म संस्थापना पाई तेणु से पटे जो माने से माने जितने को बाध्य तेणु कहा भितर कौ शक्ति आम कलना करें आम इतिहास आम परंपरा आम संस्कृतिर प्रमाप शक्ति आम कई अक्षर पाठ पढ़ी जदि भाविबा जे आम पर ज्ञानी कहीं ना ताहले सोक्रेटिस को स्वर्ग रे थाई कहिबे सही कथा जे मु जानी जे मु जानी ना याठ बड़ कथा कौन अच्छे स्वामीजी की आउ थे धन्यवाद देवी सीमाचल बाबू को आउ थे धन्यवाद देवी आम एमती रे आरंभ करी पादे पादे आगु आगु पंचाशतम अध्याय तो शेष पर्यायर पहुँचीचे जो माने मो साथी अच्छा विशेष करी श्रोता माने नियमित भाव में शुणी अणचाशी अध्याय आ प्रत्येक अध्याय को आम यूट्यूब छाड़ू जोटा विदेश से आमर पुरातन छात्र मैंने कलाहांडी सहित संयुक्त थिबा लोक माने भी देखुचंती एबे आजिठु 50तम अध्याय पई प्रस्तुति नमस्कार अशेष धन्यवाद सर आपण ठीक कथा कहले ये संस्कृति ही आमको शिक्षा प्रदान करे केवल डिग्री नेले आमे शिक्षित ही परिबा नाही अशेष अशेष धन्यवाद सर बर्तमान आमर धन्यवाद पर्व आज मु स्थिर करछि मु ही धन्यवाद अर्पण करी आज ये शुभ शुक्रवार रे आमे समस्ते ए जो प्लेटफॉर्म रे एकाठी हेले सेटा उत्तिष्ठत तेणु उत्तिष्ठत को आमे निश्चित भाव रे धन्यवाद अर्पण करिबा जहाँ सकाशे आज आम समस्ते एठी एका सांगरे प्रति शुक्रवार समवेत हो पारुछे एकाठी किछि चर्चा करि पारुछे अतीत को फेरी जाऊछे वर्तमान उपर विचार करुछे तेणु उत्तिष्ठत निश्चित भाव रे धन्यवादार्ह एवं ए उत्तिष्ठत को जे आलोक देखेछंती सी हेले आम विश्वविद्यालय कुलपति प्रोफेसर संजय कुमार सतपति सर तांको जुगू आज 49 टी पर्व आम समापन करिपारिछु खूब सुरखुर रे समापन करिपारिछु कौनसी गोटे भी शुक्रवार आमर बंद हो पारि नाही तांकर उद्योग जुगु तेणु तांको निकटरे निश्चित भाव रे आमे चिरऋणी रहिबु एवं एई कलाहांडी विश्वविद्यालय जेते आगको माड़ी चलिबो सेते सेते एई उत्तिष्ठत प्रेरणा जुगु धन्यवाद सर आपणंकु धन्यवाद ज्ञापन करिबि आजिर मुख्य अतिथि मुख्य वक्ता सबकिछि स्वामी परमानंद सरस्वती महोदय तांकर बहुमूल्य समय प्रदान करी आम मानंकु आमर भारतीय संस्कृति संपर्क करे केते महान भारतीय संस्कृति एवं सब ज्ञान विज्ञान रो गंतागर आम संस्कृति से कथा से आम मानंकु कहि पाश्चात्यकरण निश्चित भाव रे आम पाई अभिशाप सदृश जदि ताहा विज्ञान सम्मत नुह स्वामीजी ताहा कहले तेणु ज्ञान
विज्ञान एवं आम संस्कृति ए माने परस्पर परिपूरक परिपूरक केबे भी परस्पर अंतराय नुहंती। धन्यवाद स्वामी जी आपण को पाई उत्तिष्ठत आपण को पाई कलाहांडी विश्वविद्यालय परिवार खूब खुशी एवं गर्वित। एमिति मझिरे मझिरे निश्चित भावरे आमको टिके प्रेरणा जगाउथिबे एतिकी मात्र आपणक पाखरे अळि अर्दळि आपणको एतिकी मात्र आमे प्रार्थना करूछु। आपणको अशेष अशेष धन्यवाद धन्यवाद अर्पण करिबि श्रीयुक्त सीमांचल सारंकु जी आम परिवार सदस्य आम विश्वविद्यालय उन्नति कल्पे से चिंता करुछंती। खाली विश्वविद्यालय नुह समाज उन्नति पाई से चिंता करुछंती। आम सहित सब बेले जड़ित आम को उत्साहित करुछंती। तेणु श्रीयुक्त सीमांचल सारंकु निश्चित भावरे धन्यवाद ज्ञापन करिबु। आमर कुल सचिव श्रीयुक्त पीताम्बर भई सार से सबु शुक्रवार स्वागत भाषण परिवेशन करंती स्वागत भाषण प्रदान करंती। तांकु अशेष अशेष धन्यवाद। लिप्सा महाराणा को धन्यवाद नदी रही पारिबि नाही कारण पूरा 49 टी अध्याय से आम सहित रही जेते कार्य था पछे आम सहित निश्चित भाव से योगदान करिछंते एवं तांकर सुललित कंठरे आमर ए जो कार्यक्रम आरंभ करिछंते तेणु तांकु निश्चित भाव धन्यवाद ज्ञापन करिबि। धन्यवाद देवी आम सहित जो बुद्धिजीवी माने सबु बेले अहरह रही आछंती प्रेरणा जोगे आछंती जेमिति के डॉक्टर फणिंदम देव सर मेजर डॉक्टर रामचंद्र मिश्र सर वैद्यनाथ पाढ़ी सर मोहन बिसी सर डॉक्टर सुजाता मुन एवं अन्यान्य विशिष्ट व्यक्ति माने जो माने कि आम सहित सबु बेले जड़ित हिछंती समस्तंकु अशेष धन्यवाद। आमे आर सप्ताह को 50 अध्याय करिबा को जाउछु सेथिरे समस्त निश्चित भाबरे रहिबे एतिके अनुरोध करूछु। धन्यवाद धन्यवाद ज्ञापन करिबी आमर छात्र छात्री अध्यापक अध्यापिका एवं मो सहित जो माने निरवच्छिन्न भाव रे मते साहाय्य करि आछन्ति एही कार्यक्रम पई संजीव साहू सर सरिता मैडम खुशबू मैडम राधाराणी मैडम समस्त को निश्चित भाव रे धन्यवाद देबी एवं आमर विष्णु बाबू एवं टीम टेक्निकल टीम समस्त को धन्यवाद प्रदान करूची एवं आज रही धन्यवाद पर्व शेष करुचि एवं सभापति को निवेदन करुचि एई जो संस्करण तार शेष करिबा पई सर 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 बधे शुणी पार ना सर प्लीज सर शेष करिबा जी। हाँ निश्चय शेष नुहे आम 50 अध्याय प्रस्तुति एटा शेष नुह ए सप्ताह व्यापी निश्चित भाव रे सेटा तो गोटे कथा द्वितीय कथा है आमर दुईटी अध्याय वर्तमान बहुत गुरुत्वपूर्ण गोटे है 50 अध्याय आउ गोटे हूँ 52 अध्याय जोठी उत्तिष्ठत को बर्षे हम तेणु दुईटी गुरुत्वपूर्ण अध्याय अपेक्षा करुच्ची जदिओ
आम प्रत्येक अध्याय को गुरुत्व देचे आ प्रत्येक अध्याय आम मनरे किसी छाप छाड़ जा तेनाली अपेक्षा करवा आहरी किसी नुआ लोक शुणापी से मानकर दर्शन आम को प्रभावित करने धन्यवाद इट सारे आसतु आम अपेक्षा कर रहा आजपाई ये पुणी अनेक रहा आसंता शुक्रवार समस्त को अशेष अशेष धन्यवाद नमस्कार शांतिपाठ शांतिपाठ करे आमर महाराणा अनुरोध करी सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखवान् भवेत् ॐ शान्तिः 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 धन्यवाद हाँ ठीक ठीक सारी बात सर आज आम गहन आउ जन मान सार अच्छे बहुत दिन पर भवानी शंकर नेगी सार बोले जे कि डीएवी कॉलेज शीतलागढ़ रो पूर्वतन अध्यक्ष सर सुनि पारछन्ति हां एकदम भल भाव रे बहुत धन्यवाद मन पकले सर नमस्कार सर सर जन आसले सर बहुत खुशी लागला सर हां सर जानली मु देरी रे देखली किंतु भारी खुशी लागला आर थोर एतर चलला मोर एटा आ सर सर प्लीज सर प्लीज सर अपन आसले में बहुत खुश हम सर सर भवानी सर नमस्कार मु तो जने भलो वक्ता को हरई छी पजामपुर मल्ल क्षेत्रित परे हां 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 थोड़ा अधिक अध्याय कहि थांते किंतु आ गया एटा एकदम सत कथा से मोर जाओ अपन नमस्कार आपन को पाइगिर भी आमे धन्य सर पचास तम नमस्कार सर मैंने धन्यवाद सर नमस्कार।